हेलो दोस्तों इस वीडियो में सभी प्रकार के कैपेसिटर का यूज़ करके पंखे को चला के दिखाया गया है। ठीक है, जैसे ये कैपेसिटर देखिए, या किसी भी आरसी सर्किट में आपको मिल जाएगा, और ये कैपेसिटर आपको किसी भी एसएमपीएस पावर सप्लाई में आपको मिल जाएगा, फिल्टर कैपेसिटर। ठीक है दोस्तों, प्रत्येक कैपेसिटर से पंखे को चलाया गया है, और आप पूरा वीडियो देखिए, आपको शॉकिंग रिजल्ट मिलने वाले हैं। ठीक है, हर कैपेसिटर का इस्तेमाल किएगा। और दोस्तों, आपको किसी भी प्रॉब्लम पे सोल्यूशन चाहिए तो आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, मैं वहाँ पे आपको चैट के माध्यम से, वीडियो कॉल के माध्यम से आपको सोल्यूशन दे दूँगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें और पूरे वीडियो के लिए चैनल को विजिट